दोस्तों आज मैं आपको 500 साउंड इफेक्ट का पैकेज देने वाला हूँ। उस पैकेज के अंदर और भी चीज हैं जो कि आपकी बहुत ज्यादा काम आने वाली है। पहले सभी चीजों का रिव्यू करेंगे, इसके बाद में आपको डाउनलोड कहाँ पर करना है। तो आपको जाना है डिस्क्रिप्शन में। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद आपको वहाँ पे मिलेगा मेरा टेलीग्राम पे के जैसे क्लिक करोगे तो आपको वहाँ पर मिलेगी लिंक, लेकिन लिंक के अंदर आपको वहाँ पे मिलेगा पासवर्ड आपको मिलेगा उस लिंक के नीचे। तो आपको उस पासवर्ड को वहाँ पर डाल देना है। जैसे उसको ओपन करोगे तो आपको बहुत सारी चीजें मिल जाती है।